तालाब बना हुआ है पहाड़ियों के ऊपर। ये है तालाब, पहाड़ों का पानी होता है इधर। ये जो ये है ना जगह, इस पे एक कान रख के और एक कान बंद करके, तो इधर जो होती है ना, मैंने सुना है लेकिन कभी ट्राई तो नहीं किया। इधर घोड़े की टक की आवाज़ आती है। भाईजान भी बता रहे हैं जिंदगी करामात है माशाल्लाह। हज़रत इब्न नवाज की तो जिंदगी करामात है। इधर आवाज़ आ रही है, आया और चिंटू मिंटू भी देख रहे हैं, तारा सितारा भी देख रहे हैं। और अब है आ रहा है ना।